हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू दक्षिण स्वाद। तो आज मैं इंस्टेंट रसम का रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि होममेड रसम पाउडर के साथ हम बनाएंगे। होममेड रसम पाउडर का रेसिपी मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। तो चलो देखते हैं कैसे बनता है इंस्टेंट रसम यूजिंग होममेड रसम पाउडर। तो रसम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर होममेड रसम पाउडर लिया हुआ 2 बड़े चम्मच, एक छोटे नींबू के साइज में इमली, करी पत्ता, 6 से 8 लहसुन, एक टमाटर, एक बड़ा चम्मच सरसों, सूखी लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। तो चलो रसम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इमली को सोक करना है। सोक करके उसको अच्छी तरह निचोड़ने के बाद उसको स्ट्रेन करके लेना है। अब एक बर्तन में तड़के के लिए 1 स्पून तेल डालकर उसमें सरसों, उसके बाद सूखी लाल मिर्च और उसके बाद करी पत्ता डालकर अच्छी तरह सौटे कर लीजिए। उसके बाद हमने जो लहसुन लिया था उसको ज़रा क्रश कर इसमें डाल दीजिए। वो अच्छी तरह सौटे होने के बाद टमाटर डालकर थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा ताकि टमाटर अच्छी तरह कुक हो जाए और 1-2 मिनट के लिए उसको अच्छी तरह हिलाते रहिएगा। और टमाटर अच्छी तरह कुक होने के बाद हमने जो 2 बड़े चम्मच होममेड रसम पाउडर लेके रखा हुआ है वो इसमें डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लीजिएगा। तो उसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हमने जो इमली सोक करने के लिए रखा हुआ था उसको अच्छी तरह निचोड़कर हमने पानी लेकर रखा हुआ है वो पानी इसमें डाल दीजिए। रसम वैसे ही बहुत ही अच्छा एक एपेटाइजर होता है और बहुत ही अच्छा एक इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है। एक काढ़े की तरह भी हम रसम यूज कर सकते हैं और ऐसे सूप भी हम रसम ले सकते हैं। तो रसम जो है थोड़ा लूज रहता है तो इसीलिए मैंने थोड़ा और पानी इसमें डाल दिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। तो मैंने अभी यहाँ पर 1 चम्मच नमक डाल दिया है। तो अच्छी तरह मिलाने के बाद आप चेक कर लीजिए। तो अभी नमक थोड़ा कम पड़ रहा है तो मैंने 1 और चम्मच नमक डाल दिया। तो मैंने 2 चम्मच नमक इसमें डाला है। अब इसको अच्छी तरह उबलने दीजिए। जैसे इसमें उबल आ जाएगा आप इसमें धनिया का पत्ता डालकर गैस ऑफ कर सकते हो और गरम गरम रसम एंजॉय कीजिए। आप सब ज़रूर ये इंस्टेंट रसम ट्राई करके देखिएगा और अपने फीडबैक्स मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हो तो याद से मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो अगले नए रेसिपी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगी। थैंक यू एंड बाय।